बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू कैटल मार्केट कराची एंड AQ गोट फार्म। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज जैसे कि आप टाइटल में देख सकते हैं मैं आपको अपना एक आजमूदा ट्रीटमेंट बताऊंगा PPR के मर्ज़ का। ठीक है, वैक्सीनेशन वगैरह तो खैर हर बंदा करवा लेता है PPR की, लेकिन जब कोई बकरा PPR में आ जाए, इस तरह की बीमारी में आ जाए, और ख़ुसूसन छोटा बच्चा, जितना ये बच्चा है ये भी दूध वाला बच्चा है 2.5 महीने का, तो उसका फिर इलाज बहुत मुश्किल होता है। बहुत रेयर केसेस के अंदर कोई जानवर बकरों में बच पाता है, वरना नॉर्मली यही होता है कि डेथ रेशो बहुत ज़्यादा होता है PPR के अंदर। और अल्लाह ताला के फजल करम से, आप लोगों की दुआओं से ये बच्चा बहुत अच्छे तरीके से रिकवर हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल फ़िट एंड फॉट है, ज़बरदस्त है एकदम। तो पहले मैंने कुछ इसके इलाज किए, ट्रीटमेंट किए, और वो बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं हुआ उन ट्रीटमेंट्स का। इसको सबसे पहले लगे, मैं आपको बता देता हूँ, दस्त लगे इसको। वो इसलिए कि मैं इसको जब मैंने ख़रीदा था तो मुझे नहीं मालूम था कि ये सिर्फ़ दूध के ऊपर है, दाने के ऊपर नहीं है। बेचने वाले ने मुझसे गलत बयानी करी कि दाना भी खाता है, सिर्फ दूध पे था। मैंने इसको, एक बकरी थी मेरे पास, उसका थोड़ा बहुत दूध था, वो पिलाता रहा, लेकिन वो इसके लिए काफ़ी नहीं था। तो ज़ायद दूध फिर मैं भैंस का दूध ला के उसमें पानी मिला के, ताकि उसकी डेंसिटी हल्की हो जाए और इसके लिए हाजमूदा हो जाए, इसको पिलाता था गरम वरम करके। लेकिन स्टिल जो है इसको उससे लग गया दस्त लगने के बाद 2-4 दिन बाद इसने खाना खाना बिल्कुल छोड़ दिया, ना दूध पी रहा है ना कुछ कर रहा है, और नज़ला भी हो गया और नमूनिया के अंदर भी आ गया। तो यानी कि इन शॉर्ट पूरा PPR के अंदर ही आ गया। अच्छा, दूसरी बात आप लोगों को सबको बता दूं, मेरे सारे बकरे वैक्सीनेटेड होते हैं। PPR की वैक्सीनेशन मैं सबकी करवा चुका था, लेकिन स्टिल जो है वैक्सीनेशन के बावजूद भी बकरा जानवर उसी बीमारी में आ जाता है आपने जिसकी वैक्सीनेशन करवाई हो। तो ये नहीं होता कि अगर वैक्सीनेशन करवाई हुई है तो आएगा ही नहीं जानवर। जैसे 10-15 जानवरों की करवाई है तो उसमें से भी एक आध जानवर जो हल्का हो, कमज़ोर होता है अंदर से, वो उसी बीमारी में बाद में आ भी सकता है। तो ये चांसेस भी रहते हैं। खैर, मैंने इसका इलाज पहले किया, रेडियो पाकिस्तान में लेके गया डॉक्टर के पास। उसने 1-2 इंजेक्शंस लगाए और मुझे नो स्क्वायर सिरप आती है, और स्क्वायर एक्स के नाम से भी आती है इनकी सिरप, नो स्क्वायर के नाम से भी आती है। वो सिरप उसने मुझे लिख के दी, वो पिलाओ। मैं पिलाता रहा 10 ml एक वक्त में, और एक दिन में मैंने 3 मरतबा पिलाई नो स्क्वायर सिरप, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वैसे ही पानी की तरह इसके दस्त बहते रहे। मैंने इसको एंटी एलर्जिक दी, ठीक है, T-Day के नाम से एक एंटी एलर्जिक आती है इसका नज़ला बंद करने के लिए। उससे थोड़ा फ़ायदा हुआ नज़ला वगैरह के ऊपर, लेकिन दस्त के अंदर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। दस्त के लिए मैंने इंटॉक्स की गोलियां खिलाई, एक वक्त में 2-2, 3-3 गोलियां खिलाई। इमोडियम की एक बंदे ने मुझे गोली बताई, वो कैप्सूल्स होती हैं, वो 2 कैप्सूल्स एक वक्त में मैंने खिलाई। उससे भी कोई मुझे फ़ायदा नहीं हुआ, दस्त नहीं रुके इसके। फिर एक भाई हैं मेरे कस्टमर हैं, उनसे मैंने डिस्कस किया। उन्होंने मुझे बताया क्यूमिक के नाम से, QUMIC, क्यूमिक के नाम से एक टैबलेट उन्होंने मुझे बताई। मुझे यहाँ मिल नहीं रही थी, तो उन्होंने, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे, एहसन भाई को, कि उन्होंने मुझे घर पर ला के भी दी। वो मैंने इसको खिलाई है 2 से 3 दिन, और उस टैबलेट से इसको बहुत फ़र्क पड़ा है। उसके बाद मैं दोबारा, ये कमज़ोर बहुत हो गया था, इसने खाना पीना छोड़ दिया था, तो इसको मैं दोबारा रेडियो पाकिस्तान लेकर गया, और फिर मैंने इसको लगवाई ड्रिप लगवाई। मैंने इसको आधी ड्रिप लगवाई है, यानी कि 250 ml इसको ड्रिप लगवाई, और उससे इसके जिस्म में बहुत तवानाई आई। और फिर डॉक्टर ने मुझे लिख के दिए, मैंने उसको बोला कि आपने जो सिरप लिख के दी थी उसका तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, दस्त तो इसके अभी तक चल रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने मुझे 2 इंजेक्शंस लिख के दिए उस वक्त। वो ये इंजेक्शन हैं, एक है ये प्रेडनिकॉट D, आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसके अंदर डेक्सामेथासोन है और प्रेडनिसोलोन है, ठीक है। आपको दिख रहा है इसका फार्मूला, डेक्सामेथासोन और प्रेडनिसोलोन। ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर जो कराची से बाहर भाई हैं, अगर उनको ना मिले प्रेडनिकॉट के नाम से, तो ये इसका ये चीज़ पढ़ लें, फार्मूला क्या है। तो डेक्सामेथासोन जिसके अंदर हो वो इंजेक्शन ले लें आप। दूसरा, ये तो होता है प्रेडनिकॉट या डेक्सामेथासोन होता है जो आप इनिशियली जो लगाते हैं इंजेक्शन, उसकी पावर बढ़ाने के लिए। तो बेसिकली ये है, बेसिक इंजेक्शन ये उन्होंने दिया मुझे टाइलोपिन के नाम से, ठीक है। टाइलोपिन जो है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबैक्टीरियल इंजेक्शन है। इसके अंदर यूँ समझ लें कि हर बैक्टीरिया से एंटीबायोटिक है, एंटीबैक्टीरियल भी है, एंटीबायोटिक भी है, हर चीज़ के अंदर ये काम आता है। डायरिया में भी, यानी दस्त भी रोकता है, नमूनिया भी रोकता है, इन्फेक्शंस भी रोकता है। बहुत ज़बरदस्त इंजेक्शन है ये, और बहुत ज़्यादा तेज़ इंजेक्शन है, ये चीज़ भी आपको मैं बता दूँ। तो इस बच्चे को
बहुत ज़्यादा सीवियर इसकी कंडीशन थी, तो मैंने एक वक्त में 1 सीसी लगाया है और दिन में 2 मरतबा, पहले शुरू में दिन में 2 मरतबा और ये टाइलोपिन लगाने के बाद आधे घंटे बाद, क्योंकि टाइलोपिन होता बहुत तेज़ है, जैसे ही आप लगाएंगे ना, दोनों इंजेक्शन गोश्त में लगते हैं, ये भी बता दूं। टाइलोपिन बहुत तेज़ होता है, लगाने के फ़ौरन बाद ना बकरा एकदम उछलना शुरू कर देगा और चीखना शुरू कर देगा इसकी तेज़ी की वजह से, भले से आप सिर्फ 1 सीसी लगा रहे हैं, ठीक है। तो उसके 20-25 मिनट तक आपने वेट करना है। वेट करने के बाद फिर अगली जगह पे, अगर आप गर्दन की इस साइड लगा रहे हैं तो अगली साइड के ऊपर आपने फिर ये वाला लगाना है, प्रेडनिकॉर्ड। ये इसकी मज़ीद इसका असर बढ़ाने के लिए, तेज़ी बढ़ाने के लिए, इन शॉर्ट समझ लें, प्रेडनिकॉर्ड आपने लगाना है। ये 1.5 सीसी लगाना है आपने, ठीक है। तो ये मैंने लगाए हैं 2 से 3 दिन। ये बकरा मेरा अल्लाह ताला के करम से बिल्कुल सेट हो गया, दूध भी पी रहा है अच्छे से, इवन आहिस्ता आहिस्ता दाना खाने के ऊपर भी आ रहा है, घास भी खा रहा है और दस्त भी बंद हो गया, नस्ला भी ख़त्म हो गया। ईच एंड एवरीथिंग अल्लाह ताला के करम से सही हो गई है। अल्लाह ताला इसको मज़ीद सेहत याब फरमाए, ज़िंदगी और सेहत दे। आप लोग दुआओं में याद रखिएगा और ये वीडियो लाजमी शेयर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह के केसेस बहुत ज़्यादा भाइयों के साथ आजकल आ रहे हैं, PPR के केसेस, क्योंकि सर्दियाँ चल रही हैं और बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं। मैंने अपना पूरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर दिया, जो मेरा आजमूदा है कि क्या क्या चीज़ें मैंने यूज़ करी जिससे मुझे कोई बेनिफिट नहीं हुआ और इन दी एंड किससे मुझे बेनिफिट हुआ। ये दोनों इंजेक्शंस आपको किसी भी वेटनरी स्टोर पर कराची में मिल जाएंगे। एक वाटर पंप के ऊपर है, एक कैफ़े प्याला पर है और जोड़िया बाज़ार के अंदर भी है। जो मुझे 2-3 मालूम है आपको बता दिए, बाकी आप अपने इलाके में सर्च कर लें, आपको जिस वेटनरी स्टोर से भी ये मिल जाए। ये 2 इंजेक्शंस रखें, डायरिया में भी काम आएंगे और उसमें भी काम आएंगे, आपको नमूनिया में भी काम आएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, वीडियो पसंद आई है तो काइंडली लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल कैटल मार्केट कराची सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम।